نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحميد الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین و سامعین کرامی اللہ رب العزت کے فضل و کرم اور حضور مدنی تاجدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نالائن پاک کے تصدق سے آج میرا لیکچر ہے دس محرم الحرام 61 ہجری اور قیامت 16۔ ناظرین مکرم، جیسا کہ میں آپ پہلے لیکچر میں بتا چکی ہوں کہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ سختی تو سفر میں ہی شروع ہو گئی تھی۔ عبداللہ ابن زیاد نے حضرت حر کو 1000 فوج دے کر بھیج دی کہ حضرت امام حسین جو ہیں وہ ذی حشم کے مقام پر پہنچ گئے ہیں، آگے جو ان کا سفر ہوگا اس بات کا خیال رکھنا، ان کے ساتھ سختی کرنا، جہاں پانی ہو ان کا خیمہ نہ لگنے دینا۔ دوسرا، 2 محرم شریف کو حضرت امام حسین کوفہ کربلا پہنچے، آپ نے نہر فرات کے قریب اپنا خیمہ لگا دیا۔ اور 3 محرم شریف کو عمر و سعد جو یزید لشکر کا افسر فوجی تھا، اس نے 4000 فوج جو تھی وہ کوفہ اور کربلا میں لا کے کھڑی کر دی۔ 2 سے 8 محرم شریف تک تو اپنا خیالات کا مظاہرہ کرتے رہے، تبادلہ خیال کرتے رہے، لیکن ان یزیدیوں کا حتمی فیصلہ رہا کہ جنگ ہی ہوگی۔ پانی انہوں نے بند سعد کو ہی کر دیا تھا، تو پھر حضرت امام حسین کو جنگ کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑا۔ 10 محرم شریف 61 ہجری کا خونی آفتاب اپنی پوری خونی اشامیوں کے ساتھ طلوع ہوا۔ حضرت امام حسین کے ساتھ 72 اصحاب تھے، یعنی 72 فوج مسلمانوں کی تھی۔ حسین رضی اللہ عنہ نے ان سب کو امامت کروائی، یعنی نماز پڑھائی۔ گھوڑوں پر 32 اصحاب کو سوار کیا اور 40 جو تھے وہ پیادہ تھے۔ آپ نے اپنی فوج کے 2 گروپ بنائے، ایک گروپ کا نام میمنہ گروپ تھا اور دوسرے گروپ کا نام میسرہ گروپ تھا۔ حضرت امام حسین خود گھوڑے پر تشریف فرما ہوئے۔ آپ نے جب گھوڑے پر سواری کی تو اس وقت آپ نے قرآن پاک کو چوما اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کی کہ اے میرے اللہ، وہ صبر دے الہی جس میں خلل نہ آئے، تیروں پہ تیر کھاؤں، ابرو پہ بل نہ آئے۔ اس وقت جب آپ نے یہ دعا مانگی تو اس وقت تقدیر نے آواز دی، آواز یہ تھی، حسین بچ جا، میں تقدیر ہوں۔ حسین نے جواب دیا، میں شبیر ہوں، حسین مجھے خدا نے بھیجا ہے۔ حسین نے جواب دیا، مجھے مصطفیٰ نے بھیجا ہے۔ حسین میرا نام قضا ہے۔ حسین نے جواب دیا، میرا باپ مرتضیٰ ہے۔ پھر حسین کی عقل کہتی ہے، یزید کی بیعت سے شان شوکت ملے گی۔ اب حسین کا عشق جو ہے وہ فرما رہا ہے، صبر کیا تو کوثر ملے گی، جنت ملے گی۔ حسین کا عشق جو ہے وہ یہ بول رہا ہے، حسین چڑھ جائے کٹ کے سر تیرا نیزے کی نوک پر، یزیدیوں کی عطایت نہ کر قبول۔ تو اس وقت معزز ناظرین و سامعین کرام، اس منظر پر غور فرمائیے، میدان جنگ میں راکب دوش مصطفیٰ کھڑا ہے، حضور کی کمرے اقدس پہ سوار ہونے والا کھڑا ہے، یہ راہتے جانے مصطفیٰ کھڑا ہے، یہ لخت جگر فاطمہ کھڑا ہے میدان جنگ میں، یہ محبوب خدا کا پیارا لاڈرا حسین کھڑا ہے، یہ محبوب خدا کا پیارا حسین کھڑا ہے۔ مصر و شام کے محلوں میں نہیں، یہ روم کے سنہری تخت پر نہیں، بلکہ یہ عراق کے بیابانوں میں کھڑا ہے، کربلا کے میدان میں کھڑا ہے۔ حسین ان کے سامنے کھڑا ہے جو اس کے نانا جی کا کلمہ شریف پڑھتے ہیں، حسین ان کے سامنے کھڑا ہے جو اذان میں ان کے نانا کا نام لیتے ہیں، حسین ان کے سامنے کھڑا ہے جو اپنی نماز میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں، حسین وہاں کھڑا ہے جہاں خلیل اللہ کے لیے چخا تیار کی گئی تھی، آتش کدا تیار کی گئی تھی، حسین وہاں کھڑا ہے جہاں ہاروت ماروت کو اندھیرے کنویں میں الٹا لٹکایا گیا تھا، حسین وہاں کھڑا ہے جہاں طوفان نوح کے دریا ابلے تھے، آج اپنے بچوں کے خون سے دین دنیا کی شمع جلانے کے لیے میدان کربلا میں کھڑا ہے، نیزے پہ چڑھ کر قرآن پاک سنانے کے لیے کھڑا ہے، قرآن پاک کی تلاوت کرنے کے لیے کھڑا ہے، قرآن ہمیشہ کے لیے زندہ و سلامت کرنے کے لیے کھڑا ہے۔ اس وقت حضرت امام حسین کی تقریر اتنی پیاری تھی، اتنی پیاری تھی، حقیقت افروز تھی کہ پورے لشکر کو عقل آنی چاہیے تھی، لیکن خاموشی تو طاری ہو گئی، سب ایک دوسرے کے منہ کی طرف دیکھنے لگے۔ اگر غفلت کے پردے اٹھے تو یزیدی لشکر سے صرف ایک انسان جس کا نام حر تھا اور پھر اس کو حضرت حر کہا گیا ہے،
वो उस साइड पे खड़ा था। हजरत हुर की आंखों से गफलत के पर्दे उठ गए। हुर ने हुसैन रजी अल्लाह अन्हु को बड़ी मोहब्बत से देखा और अपनी नजरें झुका ली। फिर दूसरी दफा देखते हैं तो फिर नजरें नहीं, अपना सर ही सारा झुका लिया। तीसरी दफा फिर देखा तो शिमर कहने लगा, हजरत हुर तू बार बार हजरत इमाम हुसैन की तरफ क्यों देख रहा है? हजरत हुर ने जवाब दिया, बदकिस्म तो वो सामने मोहम्मद का नूर झिल मिला रहा है, मैं हजरत हुसैन में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर देख रहा हूँ। आप अकल के अंधे हो, आप हुसैन के कदमों में आ जाओ, अपनी अना छोड़ दो, यजीदियत को छोड़ दो, कुफर को छोड़ दो। जिसके पीछे नमाज पढ़ते हो, जिसका कलमा शरीफ पढ़ते हो, जिसका दुरूद सलाम पढ़ते हो, उन्हीं की बेअदबी कर रहे हो, ज़रा गौर कर लो, अपने दिमागों को सीधा कर लो। ये बात उन्होंने कही और कहते कहते ही हज़रत इमाम हुसैन के कदमों में आकर लग गया और कहने लगा, ऐ इमाम हुसैन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। हज़रत इमाम हुसैन ने हज़रत हुर से पूछा, हुर क्यों आए हो? हुर ने कहा, ऐ हज़रत इमाम हुसैन, मैं अपने मुक्तदी होने का हक अदा करने आया हूँ, मैं अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने आया हूँ, मैं आपके कदमों में अपनी जान देने के लिए आया हूँ, मैं कुर्बान होने के लिए आया हूँ, मैं शहीद होने के लिए आया हूँ, मैं इस्लाम का सर बुलंद करने के लिए आया हूँ, मैं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को आबाद रखना चाह रहा हूँ, मुझे अपने कदमों में जगह दे दीजिए। मुझे ये पता नहीं था जब आप जी हशम के मुकाम पर पहुंचे, मैं ही तो आपको घेर कर लाया था, इस गुनाह की माफी मांगने आया, वल्लाह मेरे वहमो गमान में भी नहीं था कि ये लोग इतने बदनसीब और इतने लानती हैं कि इन्होंने आपके साथ जंग का हतमी फैसला किया हुआ था। हजरत हुसैन ने हजरत हुर को अपने गले लगाया और फरमाया कि ऐ अल्लाह, हुर की तौबा कबूल और मंजूर फरमा और इसकी हाजिरी जो है कबूल और मंजूर फरमा, इसे हिम्मत और जुरत अता फरमा, जिस नियत से ये आया है ऐ अल्लाह इसको इसकी नियत पर साबित कदम रखना। इसी तरह फिर हजरत हुर ने मुसलमानों के लश्कर में हुसैनी लश्कर में खड़े होकर उनसे यजीदियों से ये बात कही कि लानत है तुझ पे कि तूने दुनिया के लालच में अहले बैत की बेअदबी करनी शुरू कर दी है, अहले बैत की दुश्मनी से अपना नामा अमाल जो है वो बर्बाद कर रहे हो। हुर अभी तकरीर कर ही रहे थे, उनको इतना गुस्सा आया यजीदियों को कि उन्होंने हज़रत इमाम हुसैन की तरफ, यानी उम्र सार ने हज़रत इमाम हुसैन की तरफ एक तीर फेंक दिया। पहला तीर उसने फेंका, हज़रत इमाम हुसैन पर वार नहीं हो सका। इस बात का गौर कीजिए, उम्र सार साद बिन अबी वकास का बेटा है और साद बिन अबी वकास जंग उहद में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए वो खड़े हैं और सबसे पहला तीर जो है वो हज़रत साद बिन अबी वकास ने दुश्मन की तरफ फेंका था। आज उसी का बेटा उम्र साद बदनसीब जो नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी इमाम हुसैन रजी अल्लाह अन्हु पर पहला तीर फेंक रहा है, उस वो उम्र साद बदनसीब था और बाप जो है वो अपने अच्छे नसीब वाला है। फिर जब हजरत इमाम हुसैन पर तीर फेंका उम्र साद ने तो हजरत हुर ने कुछ यूं फरमाया, यजीदियों दोजख से बचो, नबूवत उनके घर की है, नबूवत इन इमाम हुसैन के घर की है, नबूवत इनके घर की है, रसालत इनके घर की है, शजायत इनके घर की है, इमामत इनके घर की है, नियाबत इनके घर की है, सियादत इनके घर की है, लोगों सखावत इनकी घर की है, ओए यजीदियों शहादत इनके घर की है, बुरों को बख्शवाना ये आदत इनकी है, यजीदियों आप भी आंखें खोल लो, वक्त है, चेहरा हुसैन की तरफ देख लो, मुस्तफ़ा के जलवे देख लो, जन्नत का सौदा कर लो, गुनाह की माफ़ी मांग लो, आगे बढ़ो, हज़रत इमाम हुसैन के कदमों से लिपट जाओ। लेकिन वो बात किस्मत रहे, किस्मत के माड़े रहे, उन्होंने उम्र साद कहने लगा कि सालम काफिर, ये जो हुर बोल रहा है ये अपना खुतबा दे रहा है, हमें समझा रहा है, हम तो हज़रत इमाम हुसैन के खुतबे का कोई असर नहीं लिया, हम पे कोई असर नहीं हुआ, लिहाजा हुर के मुकाबले में उसने सालम काफिर को तीर और तलवारें देकर भेज दिया, तलवार दे के भेज दिया कि सालम ज़रा हज़रत हुर के साथ मुकाबला कर। हज़रत हुर पर एक तीर फेंका लेकिन वो आपके कानों से गुजर गया, आप पर कोई असर नहीं हुआ। हज़रत हुर फिर जोश में आ गए, फरमाने लगे, ओए यजीद, ओए सालम, ये बात गौर से सुन ले कि तेरे सर पे साया जो है वो यजीद का है, अब्दुल्ला इब्ने ज़ियाद का है, उम्र साद का है और तेरे बाजू
हुरमल सनान होली वगैरह वगैरह हैं, लेकिन मेरे सर के ऊपर तो फातिमा का लाल है, अहले बैत का साया है, हज़रत फातिमा तो जहरा का साया है। तू तो यजीद का गुलाम है, तू अब्दुल्ला इब्ने ज़ियाद का गुलाम है, लेकिन मैं तो गुलाम मोहम्मद का हूँ, मैं तो मोहम्मद का गुलाम हूँ, मैं अली का गुलाम हूँ, मैं हुसैन का गुलाम हूँ। ये कहकर यजीद के मुकाबले में निकल आए। हुर ने कहा, ओए उमरो साहब मेरी तलवार की कार देख। उमरो साहब यजीद ने कहा, मेरी तलवार के जोर देख। हज़रत हुर और भी जोश में आ गए, तलवार आपने जब लहराई, काफर सालम का सर जो है वो उड़ा दिया, उसे जहन्नम में रसीद कर दिया। आपकी तलवार बिजली की तरह चली थी। जब वो जहन्नम में रसीद हो गया, उसके खून के फवारे निकलने लगे। फिर उमर साद के कहने पर हसीन बिन नमीरा आगे बढ़ा, वो भी यजीद के लश्कर में से था। जब वो आगे आया, हजरत हुर ने अपनी तलवार लहराई और उसके जिस्म के दो टुकड़े करके उसको जहन्नम रसीद कर दिया, उसको फेंक दिया। वहां भगदड़ मच गया। आपने यजीदियों की लाशें ऐसे गराई जैसे मूली गाजर काट के रख दी जाती है। आपने इतनी बहादुरी के साथ काम किया। फिर आपका जोश जज्बा और आप में जो वलवला था, जो दीन से मोहब्बत थी, जो अहले बैत से मोहब्बत थी, जो आप हक पर थे, हकीकत पर थे, आपके खून में वो जज्बा था कि आप अकेले ही यजीदियों के लश्कर में घुस गए। जब आप वहां गए, आपने उनको इस तरह भगदड़ मचाया, उनके लाशें जो थे वो ढेरों की तादाद में कर दिए, ढेर लग गए। उमर साहब ने ये हुक्म दिया कि एक ही दफ़ा यानी कि ग्रुप की शक्ल में हजरत हुर पर हमला किया जाए। हजरत हुर पर जब ग्रुप की शक्ल में हमला हुआ, तो तीर तलवार और नेज़ों की बौछार इस तरह हुई कि आप उसी वक्त बेहोश होकर जमीन पर गिर गए। उमर साद कहने लगा, हुसैन हुर की लाश ले जाओ, ये रहा तेरा गुलाम। हुसैन हुर के पास आए और फरमाया, मरहबा ऐ प्यारे हुर, मरहबा मरहबा। हुसैन हजरत हुर ने अपनी आंखें खोली, हजरत इमाम हुसैन को बड़ी इज्जत की निगाह से, मोहब्बत की निगाह से देखा कि आखिरी वक्त में अपने इमाम हुसैन की फिर से ज़ियारत कर लूँ। उन्होंने हजरत इमाम हुसैन की ज़ियारत की और फिर हजरत इमाम हुसैन के कदमों मुकद्दस में अपनी जान अल्लाह तबारक व तआला को प्यारी कर दी। गुरमान जाऊँ, ये इस्लाम के सबसे पहले शहीद जो मैदान-ए-करबला में, यानी हजरत हुर मैदान-ए-करबला में शहीद होने वाली पहली हस्ती है जो हज़रत इमाम हुसैन के साथ मोहब्बत रखने वाले थे और मैदान-ए-करबला में शहीद हुए। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामईन गिरामी, मैदान-ए-करबला में सबसे पहला शहीद हुर है और दास्तान-ए-करबला अभी जारी है। इंशाल्लाह ताला बाफ़ज़ले खुदा किस्से नंबर 5 में आपको अगला लेक्चर दिया जाएगा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व मा अलैया इल्लल बलाग।